बहुत इंजॉय किए हैं। आज का दिन याद रहेगा हमेशा हमेशा। हम सब पहुँचे फन लीला वाटर पार्क और यहाँ पे क्या क्या मस्ती करते हैं और सारा डिटेल्स मैं शेयर करूँगी आपके साथ। सो बने रहिएगा मेरे साथ। हाय एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल सेन्स नेस्ट। मैं रूबी सेन और ये है टिकट काउंटर एंड द टिकट चार्ट। आप देख सकते हो अभी टिकट लिया जा रहा है 400 पर पर्सन। सो यहाँ से टिकट लेने के बाद हम लोग एंट्री करेंगे अंदर। तो फ्रेंड्स, अगर आप नए हैं मेरे चैनल में तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन क्लिक करना मत भूलिए ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आ जाए एंड यू विल बी द फर्स्ट वन टू सी इट। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एज मच एज़ पॉसिबल विद फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़। और आप मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है SAREE100 और मेरा फेसबुक पेज है सेन्स नेस्ट। यहाँ पे वेव पूल का टाइमिंग भी दिया हुआ है, यू कैन सी, एंड फ़ोन नंबर भी है। यू कैन कॉन्टैक्ट विद फ़ोन ऑल्सो, मोबाइल फ़ोन। और हम लोग अभी एंट्री करेंगे। बाहर का टेम्परेचर ऑलमोस्ट 44 डिग्री है और अभी दोपहर के 12 बजे हैं। टिकट्स दिखाने के बाद यहाँ पे बैंड पहनाते हैं हम सबको और उसके बाद ही एंट्री मिलती है। आप देख सकते हो सभी के हाथ में बैंड लगा हुआ है, ये देखिए। बैंड लगाने के बाद हम लोग अंदर एंटर किए और ये है अंदर का व्यू। सो एंजॉय कीजिए आप लोग। हम लोग सीधा चेंजिंग रूम में चले जाते हैं और चेंजिंग रूम में हम लोग चेंज करते हैं अपने ड्रेस को। उसके बाद हम लोग जाते हैं सारे राइड्स में और कैसे एंजॉय करते हैं। सो वीडियो को टिल एंड तक ज़रूर देखिए, तभी आपको मज़ा आएगा। हाँ, ये सारे हैं लॉकर रूम। हमने लॉकर रूम एक लॉकर लिया है अपना बैग रखने के लिए और ये चाबी। और हम लोग बिल्कुल तैयार है ना? बिल्कुल तैयार है हम लोग पानी में जाने के लिए। I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. और ये है रेन डांस और देखिए सब परियां कैसी रेन डांस कर रही है और साथ में मैं भी थोड़ा सा रेन डांस कर लेती हूँ। I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. रेन डांस करने के बाद हम लोग पूल पे आ जाते हैं, थोड़ी देर पूल पे मस्ती करते हैं। I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
से निकलने के बाद हम लोग थोड़ा रिलैक्स करते हैं और थोड़ा सा कोल्ड ड्रिंक्स सॉफ्ट ड्रिंक्स पीते हैं। उसके बाद फिर निकल पड़ते हैं दूसरे राइड के लिए। और ये देखिए मस्ती चल रही है हमारी। और देखिए सब मछली बने हुए हैं, सब तैर रहे हैं और मछली बने हुए हैं। और हम लोग आ गए वेव पूल पे। और ये देखिए वेव पूल सिर्फ 15 मिनट्स के लिए ही ये चलाता है, बहुत ही कम समय के लिए। और इसलिए ज़्यादा मस्ती यहाँ पे नहीं हो पाती है, सिर्फ 15 मिनट्स के लिए ही वेव पूल ऑन करता है। मुझे ये लगता है कि थोड़ी ज़्यादा समय के लिए वेव पूल में चलाना चाहिए वेव्स को। छोटे से टाउन में वाटर पार्क है, यही बहुत बड़ी बात है एंजॉय करने के लिए। और थोड़ा सा साफ़ सफाई की ज़रूरत है, पूल का पानी को और थोड़ा साफ़ रखना चाहिए और वेव पूल की टाइमिंग को और थोड़ा बढ़ाना चाहिए और थोड़ा सा राइड्स भी इंक्लूड करना चाहिए। यही मेरा छोटा सा सजेशन है। Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. वहाँ से निकल के हम लोग बकेट वाले पॉइंट पे आ गए, जहाँ पे ऊपर से पानी गिराया जाता है और बहुत ही मज़ेदार है। यहाँ पे तो हम लोग बहुत बार ये वाला एंजॉय किए, बकेट वाला पॉइंट। रेस्टोरेंट भी है, रेस्टोरेंट में काफ़ी कुछ मिलता है, वेज नॉन वेज, सो खाने की भी टेंशन नहीं है। एक बार एंट्री कर लो, उसके बाद जितना मन उतना पानी में खेलो और खाना पीना भी खाओ। बच्चे तो एंजॉय बहुत ही करेंगे, हम लोग तो बहुत मस्ती किए। और ये फुल डे प्रोग्राम है, एकदम आराम से सुबह से आओ और शाम तक आराम से एंजॉय करो अपना। Back a year ago, seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. Back through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of. मस्ती तो अनलिमिटेड था, आप लोग को वीडियो देख के ही पता चल गया होगा। तो आज का ब्लॉग ये है, तो कैसा लगा आप लोगों को कमेंट्स कीजिएगा मुझे कमेंट सेक्शन। हम लोग लौट रहे हैं, बहुत एंजॉय किए। हम लोग बहुत एंजॉय किए हैं। आज का दिन याद रहेगा हमेशा हमेशा। और अगर आप नए हैं मेरे चैनल में तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, और सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन क्लिक करना मत भूलिए। सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है। तो मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग ब्लॉग में। टिल देन बाय बाय, स्टे सेफ, स्टे स्ट्रॉन्ग, स्टे हेल्दी एंड स्टे कनेक्टेड। I've seen a lot of change, been through a lot.